ये दो बोलो जी, ये दो सेवन ले लिया था। ये दो सेवन ले लो। बोलो 500 रुपये, 500 रुपये, 600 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 रुपये डाले अल्लाह, 600 रुपये डाले। और मीटर से 1000 रुपये, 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 1000 रुपये। सेलफोन पे 1000 रुपये, 1000 रुपये, 1000 रुपये, 1000 रुपये। बोलो 1000 रुपये, अरे भाई बोलो 1000 रुपये, 1000 रुपये, बोलो 1000 रुपये, बोलो 11 12 12 12 12 12 1300 रुपये, 1300 रुपये, 1300 रुपये, 1400 रुपये, 1400 रुपये, 1400 रुपये, 1400 रुपये। माल भारी है, 100 सवा 100 है। अरे गडी हाँ अरे गडी ये देख रहे हैं, ये 100 सवा 100 देख रहे हैं गडी कहाँ है? अच्छा क्या है? 1400 रुपये, 1400 रुपये कर। बोलो 1000 रुपये, 1000 रुपये, 1000 रुपये, 1100 रुपये, 1100 रुपये, 1100 रुपये, 1100 रुपये, 1100 रुपये। बोला 1000 रुपये, 1000 रुपये, 1000 रुपये, 1000 रुपये। बोलो 1000 रुपये, 1100 रुपये, 1100 रुपये, 1100 रुपये, 1100 रुपये, 1100 रुपये, 1100 रुपये। 1000 रुपये, 1000 रुपये, 1000 रुपये, 1000 रुपये तेरे भाई को 1300 रुपये, 1400 रुपये, 1400 रुपये, 1400 रुपये, 1500 रुपये, 15 1600 रुपये, 1600 रुपये, 1600 रुपये, 1600 रुपये, 1600 रुपये, 1600 रुपये, 1600 रुपये परमेश्वर से चेंज करने ये 5 है। बोलो 1000 रुपये, आ गए मामा 1100 रुपये, 1200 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 रुपये करे। बोलो 200 बढ़ती बोलो, बोलो 1500 रुपये, 1500 रुपये, ये भीमू 1600 रुपये, 1600 रुपये, 200 बढ़ती। ये भीमू है मोड़ा गुलाबी हुआ परमेश्वर 1600 रुपये, 1600 रुपये, 1600 रुपये, नहीं करते 1600 रुपये, 200 बढ़ती। 1600 रुपये, 1600 रुपये,
ये भीमू ये सो 1700 रुपये ए जरा वही पे इधर बोलो भीमू बोले 1700 बोला रुपये 1700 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 रुपये चले 1700 रुपये करो अभी 1700 रुपये 1700 रुपये 1700 रुपये चले 1700 रुपये करे ओ अल्लाह बोलो 1000 रुपये ओ अल्लाह देखो के 100 रुपये 1200 रुपये 1300 रुपये 1300 रुपये 1300 रुपये 1300 रुपये 1300 रुपये 1300 रुपये गुलाबी 1300 रुपये 1300 रुपये अल्लाह 800 रुपये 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 सब बोलो 800 रुपये ये कितना में बैठ 900 रुपये 800 रुपये 900 रुपये 900 रुपये मोहम्मद भाई 900 रुपये 900 रुपये 900 रुपये 900 रुपये 900 रुपये 900 रुपये डाले 900 रुपये 900 रुपये 900 रुपये 200 रुपये